आवाज विशेष कार्यक्रम में आपका स्वागत है। विशेष में आज हमारे साथ हैं विजय मानकर साहब, एम्बस ऑल इंडिया मूल निवासी बहुजन समाज सेंट्रल संघ के जो नेशनल ऑर्गेनाइजर हैं। और एक बात आपको बता दें, मानकर साहब को भारतीय संविधान के रिसर्चर के रूप में जाना जाता है। भारतीय संविधान के एक क्लॉज का जितना रिसर्च उन्होंने किया है और अपनी किताबों में उन्होंने दिया है, वो ही शेयरिंग आज इस समय हम लोग उनसे लेने वाले हैं। मानकर साहब, जय हिंद। जय भीम। हमारे स्टूडियो में आपका बहुत स्वागत है। संविधान दिन की सब भारतीयों को और आपको मंगल कामना। चलिए, बहुत धन्यवाद। और चर्चा यहाँ से शुरू करते हैं भारतीय संविधान की उद्देश्य का। प्रियम्बल कहता है, हम भारत के लोग। ये जो भारत के लोग, हम भारत के लोग, ये जो बात आती है, और यही लोग इसी संविधान को आत्मार्पित करते हैं, समर्पित करते हैं, इसको हम लोग डिफाइन कैसे करें? देखिए, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो है, क्योंकि इंडिया में एक तो सबसे बड़ी बात हमको समझने की जरूरत है कि भारत के सभ्यता के इतिहास में जो अगर हम 10,000 साल का भी लेते हैं, तो कभी भी यहाँ कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी नहीं, संवैधानिक लोकतंत्र नहीं था। अच्छा, तो फिर वो कैसा लोकतंत्र रहा होगा? वो जो हम शाक्य कोली वजी जो रिपब्लिकन बोलते हैं, जी जी, बुद्धिस्ट संघ में पार्लियामेंट्री प्रैक्टिसेस थे। लेकिन देखिए, कोई भी डेमोक्रेसी जब तक वो कॉन्स्टिट्यूशन में गारंटीड ना हो, तब तक उस डेमोक्रेसी को कभी भी ट्रैम्पल किया जा सकता है, जैसे भारत में काउंटर रेवोल्यूशन भी हुआ। इस लिहाज से भारत का जो कॉन्स्टिट्यूशन का जो प्रियम्बल है, वी द पीपल, यानी ये भारत के लोग, पहले राजा डिसाइड करता था। अच्छा, पहले स्मृतियां डिसाइड करती थी। पहली बार भारत के लोगों ने श्रुति और स्मृति डिसाइड करती थी। कोई एक लिख देता था सो कॉल्ड ब्राह्मण, और वो मानना पड़ता था सबको। पहली बार भारत के लोगों ने, वी द पीपल, हम भारत के लोग, कोई भी हो, काला हो, गोरा हो, किसी भी वंश का हो, किसी भी रेस का हो, किसी भी कम्युनिटी का, किसी वर्ग का हो, किसी वर्ग का हो, सारे भारतीयों ने मिलकर ये संविधान स्वयं को दिया है। अच्छा, तो इस लिहाज से वी द पीपल जो ओपनिंग है, मैं समझता हूँ कि ये भारत के सभ्यता के इतिहास में सबसे बड़ा हिस्टोरिकल वर्ड है। दूसरा, इसके साथ में अभी तो 4 बातें आ गई 42nd अमेंडमेंट के बाद, सोशलिस्ट और सेक्युलर ऐड किया गया। वी द पीपल ऑफ इंडिया डू solemnly resolve to constitute India into a sovereign, socialist, secular, democratic republic। और इसके साथ 4 गोल्डन प्रिंसिपल्स हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, जस्टिस, इक्वालिटी, लिबर्टी एंड फ्रेटर्निटी। जस्टिस, लिबर्टी, इक्वालिटी एंड फ्रेटर्निटी, यानी न्याय। न्याय की बात भी सबसे पहले जो प्रियम्बल है वो सामाजिक न्याय की बात करता है। अगर आप उसका सीक्वेंस देखेंगे तो सोशल जस्टिस पहले है, फिर इकोनॉमिक जस्टिस है, और फिर पॉलिटिकल जस्टिस है। अच्छा, तो ये जो सीक्वेंस है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, एक तो जस्टिस का, लिबर्टी, इक्वालिटी एंड फ्रेटर्निटी का, इसमें जस्टिस में सोशल जस्टिस, इकोनॉमिक जस्टिस एंड पॉलिटिकल जस्टिस। अब इक्वालिटी की बात देखिए, अब इक्वालिटी ऑफ स्टेटस एंड अपॉर्चुनिटी, यानी सारे लोग जो है, यहाँ कोई जाति नहीं होगी, कोई वर्ग नहीं होगा। संविधान सारे लोगों को समान मानता है, स्टेटस की और संधि की, अपॉर्चुनिटी की समानता सबको देता है। बिल्कुल। तीसरा, जो फ्रैटर्निटी जो वर्ड है, ये फ्रैटर्निटी यानी बंधुभाव जिसे हम कहते हैं, ये बहुत बड़ा वर्ड है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। और इसमें एक पर्टिकुलर वर्ड है डिग्निटी ऑफ इंडिविजुअल। तो ये डिग्निटी ऑफ इंडिविजुअल जो वर्ड है, एक की अपनी अस्मिता, हर मानव की गरिमा, अस्मिता। अगर अब ये डिग्निटी ऑफ इंडिविजुअल को देखेंगे तो बाबा साहब अम्बेडकर ने जब फर्स्ट ड्राफ्ट कॉन्स्टिट्यूशन टेबल किया 21 फरवरी 1948 को, तो उस समय ये वर्ड को इनकॉर्पोरेट किया है। और 10 दिसंबर 1948 को ह्यूमन राइट्स से डिक्लेयर किया यूनाइटेड नेशंस ने, यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स। तो अगर आप ह्यूमन राइट्स की पूरी फिलॉसफी अगर देखेंगे तो वो डिग्निटी ऑफ इंडिविजुअल पर बेस्ड है। यानी बाबा साहब अम्बेडकर मेरे लिहाज से दुनिया के कॉन्स्टिट्यूशनल फिलोसोफर्स और स्कॉलर्स में वो पहले स्कॉलर हैं जिन्होंने ह्यूमन राइट्स की संकल्पना कॉन्स्टिट्यूशन में डाली है। मतलब जिसको हम कहें कि हर एक व्यक्ति की जो व्यक्तिगत गरिमा, जो गरिमा और अधिकार, दोनों चीजें, वो दोनों का प्रोटेक्शन है, गारंटी है। और इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन इस लिहाज से दुनिया में फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन है जो 4 गोल्डन प्रिंसिपल्स की बात एक साथ करता है, जस्टिस, लिबर्टी, इक्वालिटी एंड फ्रेटर्निटी, यानी न्याय, स्वतंत्रता, समानता और बंधुता। ये 4 जो प्रिंसिपल्स है उसकी बात करने वाला पहला कॉन्स्टिट्यूशन है वर्ल्ड में, और भारत के लोगों ने डिसाइड किया है, ये उसकी सभ्यता की खासियत है। अच्छा, इसलिए इसे हम भारत के लोग यहाँ से उसे शुरू किया। यस। लेकिन एक बात है मानकर साहब, बाबा साहब के आंदोलन से ये बात जुड़ती है कि वे फ्रेटर्निटी की बात करते हैं, वे इक्वालिटी की बात करते हैं, वे जस्टिस की बात करते हैं, ये उनके आंदोलन से आता है।
लेकिन बाबा साहब का सारा आंदोलन उस वक्त न तो स्वीकारा गया था और आज भी उसको बड़े दिल से लोग स्वीकार रहे हैं, ऐसी बात नहीं है। बावजूद इसके बाबा साहब डॉक्टर अम्बेडकर को कॉन्स्टिट्यूशनल कमेटी में लेना, उसकी ड्राफ्टिंग कमेटी में लेना, ये कैसे संभव हो पाया? ये तो हिस्टोरिकल कंपल्शन था इंडिया का। देखिए, मैं बार बार कहता हूँ कि उस समय में नेहरू भी एडवोकेट थे जी, और पटेल भी थे। अब ये पटेल का बड़ा स्टैचू बना रहे हैं, पता नहीं किस लिए बना रहे हैं। अच्छा, राजगोपालाचारी थे, के.एम. मुंशी थे, बी.एम. मिटर थे। बड़े बड़े लोग जो है उस समय में एडवोकेट्स थे इंडिया में। मैं बार बार कहता हूँ कानून जानते थे, कॉन्स्टिट्यूशन को जानते थे, ऐसा नहीं जानते थे। तो मैं ये बार बार कहता हूँ, बी.एन. राव का भी नाम लिया जाता है। वो भी खैर उनको तो लॉ की कोई डिग्री नहीं थी, पर वो प्यूसाइन जज थे। तो मैं ये बार बार कहता हूँ कि भाई अगर इतने सारे एडवोकेट्स नेशनलिस्ट मूवमेंट में थे तो फिर बाबा साहब को क्यों आपको देना पड़ा? तो हिस्टोरिकल रेफरेंस से इसको समझने की जरूरत है। ये कोई गांधी जी की वजह से नहीं हुआ, नेहरू के वजह से नहीं हुआ। दो कारण है, इसको समझ लेना चाहिए हमको अच्छे से। एक, पार्टीशन ऑफ इंडिया हो गया। अच्छा, भारत के विभाजन की वजह से जो फर्स्ट मेजर माइनॉरिटी थी मुस्लिम, उसका एलिनेशन हो गया। और भारत का विभाजन ये बहुत बड़ा विभाजन है दुनिया की हिस्ट्री में, क्योंकि इतनी बड़ी लैंड और पॉपुलेशन का विभाजन कभी नहीं हुआ है वर्ल्ड हिस्ट्री के अंदर में। और मुस्लिम्स के बाद शेड्यूल्ड कास्ट सेकंड लार्जेस्ट माइनॉरिटी थी देश की। तो उस समय की जो पॉलिटिकल सिचुएशन थी देश की, सोशो पॉलिटिकल सिचुएशन, उसमें अब शेड्यूल्ड कास्ट को साथ में लेना ये देश को बनाने के लिए जरूरी हो गया था। और वैसे ही गांधी जी के साथ, नेहरू के साथ, कांग्रेस के साथ बाबा साहब अम्बेडकर का बहुत बड़ा कॉन्फ्लिक्ट रहा है। पूनापैट की हिस्ट्री हम जानते हैं, आज उस पर हम नहीं जाएंगे, वहां से लेके आगे तक रहा है। एक ये बात हो गई। दूसरा और एक बहुत बड़ा कंपल्शन था, केवल भारत का पार्टीशन ही नहीं हुआ, भारत का बैल्कनाइजेशन होने की संभावना थी। बैल्कनाइजेशन ऑफ इंडिया। 560 प्रिंसली स्टेट्स थे इंडिया में, जैसे कोल्हापुर है, त्रावणकोर है, भोपाल है, हैदराबाद है, कश्मीर है, अलवर है। इस तरह के जो 560 जो प्रिंसली स्टेट्स थे, जो संस्थानिक राज्य थे, वो भारत में आने के लिए तैयार नहीं थे। आपको जानते हैं, बाद में आखिरी में हैदराबाद को मिलिट्री भेज के लाना पड़ा। त्रावणकोर जो है वो सबसे रिचेस्ट स्टेट था, वो कह रहा था हमको आपके फाइनेंस की भी जरूरत नहीं है। तो इस तरह की कंडीशन थी कि 560 स्टेट्स और एक तरफ भारत का पार्टीशन, और इसका कॉन्स्टिट्यूशनल सेटलमेंट कैसा किया जाए ये ना नेहरू को समझ रहा था, ना पटेल को समझ रहा था, ना राजगोपालाचारी को समझ रहा था, ना के.एम. मुंशी को समझ रहा था, ना बी.एल. मिटर को समझ रहा था, ना अयंगर को समझ रहा था। और ये कॉन्स्टिट्यूशनल जो कंपल्शन थी देश की, और बाबा साहब अम्बेडकर का ऐसा नहीं है कि केवल कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली में ही रोल रहा है। 1935 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट जो बना, एकमात्र ऐसे व्यक्ति है डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर जो तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस में रिप्रेजेंट किया। उसके बाद जो ज्वाइंट कॉन्स्टिट्यूशनल कमेटी बनी थी, उस पर भी बाबा साहब ने काम किया है। और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के प्रोविजंस को अगर आप डिटेल में देखेंगे, और बाबा साहब ने जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस में जो बात कही है, तो उसको अगर आप मैच करेंगे तो 70% गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है कि बाबा साहब ने जो व्यूज दिए राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस में, उसके आधार पर बना हुआ है। दूसरा, 1927 से लेके कंटिन्यूअसली बॉम्बे लेजिस्लेटिव काउंसिल और बॉम्बे लेजिस्लेटिव असेंबली, उसके बाद लेबर मेंबर होने के नाते जो सेंट्रल गवर्नमेंट की जो पॉलिसी है, जो लॉज है, उसका एक बहुत बड़ा रिसर्च बाबा साहब का था, बहुत बड़ा एक्सपीरियंस था। और उस समय में कॉन्स्टिट्यूशनल फिलोसोफर और स्कॉलर के मामले में बाबा साहब अम्बेडकर से बड़ा कोई व्यक्ति नहीं था, ऐसा कहा जाता है। ये सारे तार वहां से जुड़े हैं। या एक महत्वपूर्ण बात है कि नेहरू चिंतित थे कि भारत का कॉन्स्टिट्यूशन कैसे बनेगा। तो सर आइवर जेनिंग्स को उन्होंने सोचा था, जिन्होंने श्रीलंका का फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन बनाया। तो किसी को नेहरू ने सजेस्ट किया कि भाई आपको भारत का कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के लिए जेनिंग्स की क्या जरूरत है, आपके देश में एक ऐसा महाविद्वान मौजूद है जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन नहीं और भी देशों के कॉन्स्टिट्यूशन बना सकते हैं, और वो डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर है। और माउंटबेटन ने भी 29 जुलाई को 47 को नेहरू को एडवाइस किया था कि भाई आप इंटेलिजेंट और यंग लोगों को कैबिनेट में लो अगर देश को निर्माण करना है। ये सारी कंपेलिंग सिचुएशंस थी, उसकी वजह से बाबा साहब को लिखने का मौका दिया। ये कोई गांधी, नेहरू या पटेल या बाकी कांग्रेस के लोगों की वजह से नहीं हुआ, ये इनकी कंपल्शन थी, इसलिए बाबा साहब को ड्राफ्टिंग कमेटी का चेयरमैन बनाया। हिस्टोरिकल कंपल्शन ऑफ पार्टीशन ऑफ इंडिया एंड बाल्कनाइजेशन ऑफ इंडिया। अच्छा, एक बात ये भी कही जाती है कि भारत का जो संविधान लिखा गया उसमें लगभग 2 साल का समय जो बीत गया, लगभग 2 साल का समय जो उसमें लगा, ऐसा माना जाता है। क्या ये वास्तव में ऐसा लगता है? क्योंकि हमने आपके जो रिसर्च पढ़े हैं वो रिसर्च तो ऐसा नहीं कहते, और आपने बिल्कुल फैक्ट्स के साथ बहुत बड़ा अच्छा सवाल पूछ लिया। आपने कैसा रिसर्च किया है? क्योंकि देखिए 9 दिसंबर 1946 को कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली स्टार्ट हुई है।
और उसके बाद मुस्लिम लीग पार्टिसिपेट नहीं किया, फिर वो पार्टिसिपेशन नहीं हुआ, उसके बाद में पार्टीशन हुआ, वहां से लेके 26 नवंबर तक 1949 तक, अगर इसको अगर 1949 तक, तो 9 दिसंबर 46 से अगर आप 49 तक अगर देखते हैं 26 नवंबर तक, तो 2 साल 11 महीने और 17 दिन होते हैं। अब लोगों का ये मिसकंसेप्शन है कि भारत के कॉन्स्टिट्यूशन को 2 साल 11 महीने और 17 दिन लगे। एक्चुअली दिस इज नॉट ट्रू। ड्राफ्टिंग कमेटी जिसके चेयरमैन बाबा साहब अम्बेडकर थे, जो 30 अगस्त को जो है वो चेयरमैन बने, और एक्चुअल ड्राफ्टिंग कमेटी का काम अक्टूबर में स्टार्ट हुआ है 47 में। तो ड्राफ्टिंग कमेटी ने केवल जो है 141 डेज लिए हैं। अगर 141 डेज अगर आप ड्राफ्टिंग कमेटी का लेते हैं तो 4 महीना और 20 दिन केवल ड्राफ्टिंग कमेटी ने लिया है। उस तरह से जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली है, संविधान सभा, जिसके 11 सेशंस हुए, उसने 11 सेशंस में 166 डेज लिया है। तो ये दोनों को अगर मिला लो आप, 141 डेज एंड 166 डेज, तो कुल मिला के 10 महीना और कुछ 15 दिन वगैरह होता है। और मैं समझता हूँ कि भारत का संविधान सबसे बड़ा संविधान है। 395 आर्टिकल्स एंड 8 शेड्यूल उस समय में थे। 395 आर्टिकल्स एंड 8 शेड्यूल्स, यानी 395 जो अनुच्छेद और 8 जो है वो सूचियां थी। तो अगर इसको आप देखते तो दुनिया में कोई और कॉन्स्टिट्यूशन इतना बड़ा नहीं, और अगर उसका पीरियड को अगर आप एक्चुअल देखते, जो 10 महीना जो 15 दिन मैं कह रहा हूँ, तो इट इज वेरी नेग्लिजिबल। और दुनिया के मेरे पास तो 100 देशों का डेटा है, मैं बताने के लिए टेलीविजन पे समय नहीं है कि कौन से देशों में कितना समय लगा, लेकिन अगर इसको अगर आप देखते 10 महीना और 15 दिन, तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन लार्जेस्ट है, लेंथीएस्ट है, बेस्ट है और सबसे कम समय में बना है दुनिया में। लेकिन लोग ऐसा कहते हैं कि ये जैसा इतना बड़ा कॉन्स्टिट्यूशन है, जैसा हम भी कह रहे हैं कि ये सबसे बड़ा कॉन्स्टिट्यूशन है, लेकिन इस कॉन्स्टिट्यूशन की अपनी विशेषता भी तो है, बहुत सबसे यूनिक है। ये क्या क्या विशेषता है जो मतलब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की जो यूनिकनेस है वो वर्ल्ड के कोई कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं मिलेगी आपको। मैं 6-7 बड़ी यूनिक बातें बता रहा हूँ आपको जी। एक 4 गोल्डन प्रिंसिपल्स, समता, स्वतंत्रता, बंधुता, न्याय, दुनिया के किसी कॉन्स्टिट्यूशन में एक साथ नहीं मिलेंगे आपको। दूसरा, फंडामेंटल राइट्स, मूलभूत अधिकार और ह्यूमन राइट्स का प्रोविजन। भले ह्यूमन राइट्स कॉन्स्टिट्यूशन में आए नहीं गए, वो बाबा साहब की बेसिक सोच थी जिस पर अपन बात करेंगे बाद में। वो जो है आर्टिकल 51C एंड 253 में प्रोविजन है कि इंटरनेशनल लॉ जो है ह्यूमन राइट्स, उसको साइन करके आप कॉन्स्टिट्यूशन में ला सकते हो। तो गोल्डन प्रिंसिपल, समता, स्वतंत्रता, बंधुता, न्याय के, फंडामेंटल राइट्स, ह्यूमन राइट्स का प्रोविजन। उसके बाद वेलफेयर स्टेट, कल्याणकारी राज्य। देखिए हमारा स्टेट डिक्टेटोरियल स्टेट नहीं है जैसा हिटलर ने बनाया, स्टालिन ने बनाया रशिया में, वैसा नहीं है। वेलफेयर स्टेट है, कल्याणकारी राज्य है। और ये पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के साथ में, देखिए 2 तरह की पॉलिटिकल डेमोक्रेसी है दुनिया में, एक प्रेसिडेंशियल फॉर्म है, दूसरा पार्लियामेंट्री है। तो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के साथ वेलफेयर स्टेट, ये उसकी खूबी। उसके बाद में सेंट्रलाइज्ड इंडिया, यूनिटरी यूनियन ऑफ इंडिया, ये एक देश है, इसमें 2 सिटीजनशिप नहीं है। भले स्टेट्स है, हमारे यहाँ 28 स्टेट, अभी तेलंगाना बन जाएगा, 29 हो जाएंगे, और भी बनेंगे, विदर्भ की भी डिमांड है, लोग कहते हैं स्टेट्स बनते रहेंगे, लेकिन भारत एक रहेगा। इसलिए मैं कहता हूँ बाबा साहब ने कॉन्स्टिट्यूशन बना के भारत पे उपकार किया है, भारत को एक संघ किया है। ये भारत एक यूनाइटेड नहीं होता था अगर बाबा साहब ने कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बनाया होता। और सुप्रीम कोर्ट के कई डिसीजन इस तरह के बोला है सुप्रीम कोर्ट ने कि कोई भाषा या धर्म या संस्कृति से देश एक नहीं हुआ है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की वजह से इंडिया एक हुआ है। तो यूनिटरी स्टेट जो है ये महत्वपूर्ण बात है। इसके साथ इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी, सीएजी यानी इलेक्शन कमीशन, और सबसे महत्वपूर्ण बात रिजर्वेशन और स्पेशल प्रोटेक्शन आदिवासियों के लिए, SC ST OBC के लिए रिजर्वेशन और स्पेशल प्रोटेक्शन 5th शेड्यूल एंड 6th शेड्यूल का आदिवासियों के लिए। इतने यूनिक प्रोविजंस आपको दुनिया के किसी और एक कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं मिलेंगे। वो कॉन्स्टिट्यूशन केवल भारत का कॉन्स्टिट्यूशन है, और इसलिए मैं भारत के कॉन्स्टिट्यूशन को दुनिया में बेस्ट में कहता हूँ। ये जो इतना बेहतर संविधान आप मानते हैं, और ये संविधान का बहुत सारे देशों ने अपने आप में उसको आधार के तौर पर भी लिया है। साउथ अफ्रीका का कॉन्स्टिट्यूशन हमारे संविधान से प्रेरित माना जाता है। ऐसी वो क्या विशेषता है जो साउथ अफ्रीका ने अपने संविधान में जोड़ ली भारत के संविधान से? सारी चीजें जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की ऑलमोस्ट ऑल साउथ अफ्रीकन कॉन्स्टिट्यूशन में है। साउथ अफ्रीकन कॉन्स्टिट्यूशन एक ही मायने में थोड़ा आगे गया, ह्यूमन राइट्स के प्रोविजन जो है, और जिसको डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस कहा जाता है, जैसे ब्लैक्स लोगों को वहाँ जमीन जो है वो वापस मिली, या जुडिशरी में रिजर्वेशन है। तो ये जो जिसको डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस कहा जाता है, और ह्यूमन राइट्स के जो प्रोविजंस है, अभी रूल ऑफ लॉ जो है, अभी जो मॉडर्न कॉन्स्टिट्यूशन है, वो रूल ऑफ लॉ आर बिकमिंग द रूल ऑफ ह्यूमन राइट्स।
अच्छा। तो अगर ह्यूमन राइट्स की बात को और डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस की बात को अगर छोड़ दिया जाए तो ऑलमोस्ट ऑल जो प्रोविजन है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के, उसको साउथ अफ्रीकन कॉन्स्टिट्यूशन ने जो है वो लिया है। और वहाँ की कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली जब बनी थी तो उसको एडवाइस करने के लिए उन्होंने इंडिया के कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट्स को बुलाया था। अच्छा। और उनके जो है अनऑफिशियल व्यूज लिए गए और इंडिया के एक्सपीरियंसेस को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि वहां पर भी रेसिज्म की बहुत बड़ी अपार्थाइड की प्रॉब्लम थी, इंडिया में कास्टिज्म की प्रॉब्लम थी, तो इंडियन एक्सपीरियंसेस को और कॉन्स्टिट्यूशन को ध्यान में रखते हुए अफ्रीकन कॉन्स्टिट्यूशन जो है साउथ अफ्रीका का बनाया गया। और भी कई मॉडर्न कॉन्स्टिट्यूशन है, युगांडा है, रवांडा है या यूरोपियन कॉन्स्टिट्यूशन, उन्होंने भी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के कुछ फीचर्स को लिया। तो इस लिहाज से जो 1950 के बाद जो मॉडर्न कॉन्स्टिट्यूशंस बन रहे हैं वो कहीं ना कहीं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का रेफरेंस लेते हैं। मतलब वहां से रिफ्लेक्शन होता ही है। यस, ऑफ कोर्स। एक बात और इसके साथ में जुड़ जाती है। अब यदि इतना अच्छा संविधान जिसमें न्याय का तत्व है, जिसमें समानता का तत्व है, जिसमें बंधुभाव है, जिसमें स्वतंत्रता है, ये बड़े महत्वपूर्ण तत्व है, बाबा साहब ने इन तत्वों को संविधान में जोड़ दिया। बावजूद इसके हम लोग ये जो संविधान का इतना जो गणतांत्रिक भारत का जो वक्त गुजरा है, हम लोग ये देखते हैं कि वो ही विषमताएं जो कि इस कॉन्स्टिट्यूशन को लागू होने से पहले थी, वो विषमताएं हमें भारतीय जनजीवन में देखने को मिल जाती है। इस विषमता पर ये समता की बात बाबा साहब की लोगों ने स्वीकार कैसे कर लिया और वो अभी तक जनजीवन में नहीं ला पाए, ये कैसा विरोधाभास लगता है ना? नहीं, इसमें दो चीजें, एक तो एनालिशन ऑफ कास्ट का जो प्रोविजन है जी, वो बाबा साहब अम्बेडकर कॉन्स्टिट्यूशन में डालना चाहते थे। अच्छा, अगर हम स्टेट्स एंड माइनॉरिटीज को लेकिन वो तो उन्होंने डाले ना, उसमें अनटचेबिलिटी तो खत्म करना चाहिए। अनटचेबिलिटी खत्म हुई, लेकिन कास्ट कहाँ खत्म हुई? अभी सैद्धांतिक तौर पे इक्वालिटी की बात हमारा कॉन्स्टिट्यूशन कहता है जी, लेकिन कास्ट को एनालिट करने के लिए जो एंटी डिस्क्रिमिनेशन लॉ एंड पॉलिसी का प्रोविजन होना चाहिए वो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं है। बाबा साहब अम्बेडकर स्टेट्स एंड माइनॉरिटीज में वही आर्ग्यूमेंट था बाबा साहब अम्बेडकर का, उस बात को नेहरू ने और कृपलानी ने होने नहीं दिया। और ऑन द कॉन्ट्ररी 24 मार्च 1947 को टेबल भी की थी बाबा साहब ने। संपत्ति के निर्धारण की जो बात हुई, संपत्ति की बात थी, एनालिशन ऑफ कास्ट की भी जो बात थी, ये दोनों बातें जो हैं वो बाबा साहब के स्टेट्स एंड माइनॉरिटीज में थी, वो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में स्पेसिफिकली नहीं आ सकी। लेकिन अगर हम इंटरप्रिटेशन में जाते हैं तो लॉ अगर पार्लियामेंट बनाता है और जुडिशरी सही इंटरप्रिटेशन करती है तो अभी भी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में इक्वालिटी का जो प्रिंसिपल है, जस्टिस का जो प्रिंसिपल है, उसके आधार पे एनालिशन ऑफ कास्ट होना चाहिए। तो जो विषमता जो जाति और धर्म के वजह से चली आई देश के अंदर में, उसको समाप्त करने के लिए एनालिशन ऑफ कास्ट का जब तक स्पेसिफिक प्रोविजन आप नहीं करेंगे, जिसको अभी मॉडर्न कॉन्स्टिट्यूशंस में एंटी डिस्क्रिमिनेशन लॉ एंड पॉलिसीज बोला जा रहा है, जैसे इक्वालिटीज एक्ट बना 2010 में यूके में, अभी आपको पता होगा कि कास्ट डिस्क्रिमिनेशन एबॉलिश करने का उन्होंने भी हाउस ऑफ लॉर्ड्स ने जो है यूनिसेफ भी इसका ये कर रहा है। यस, तो वो जब तक आप कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं डालेंगे, उसके आधार पे लॉ और पॉलिसी नहीं बनेगी, तब तक एनालिशन ऑफ कास्ट नहीं होगा। तो इसलिए जिस तरह की समता बाबा साहब अम्बेडकर चाहते थे, समानता चाहते थे, वो सैद्धांतिक रूप में तो कॉन्स्टिट्यूशन में है पर वास्तविकता में साकार नहीं होता। क्या क्या वजह मान सकते हैं आप इसे? इसका सबसे बड़ा वजह यह जो है कि कॉन्स्टिट्यूशन को इम्प्लीमेंट करने वाले जो लोग हैं उनकी जो मानसिकता है, देखिए हमारी जो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है वो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी कंप्लीट नहीं है इंडिया के अंदर में। बाबा साहब अम्बेडकर ने इस पर हिंट किया था 17 सितंबर 1943 को इंडियन लेबर एंड पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में कि पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी बहुत अच्छी है लेकिन उसकी कुछ कमियां हैं। लिबर्टी को ज्यादा वेटेज देती है लेकिन इक्वालिटी को सैक्रिफाइस करती है। और बाबा साहब ने कहा था कि पॉलिटिकल डेमोक्रेसी कैन नॉट सर्वाइव अनलेस सोशल एंड इकोनॉमिक डेमोक्रेसी बिकम्स द बेस ऑफ पॉलिटिकल डेमोक्रेसी। तो जब तक सामाजिक और आर्थिक लोकतंत्र उसका बेस नहीं होता तब तक राजनीतिक लोकतंत्र साकार नहीं हो सकता। और उसके साथ बाबा साहब ने कही थी कि जो कैपिटलिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, कैपिटलिस्ट ऑर्गेनाइजेशन विषमता लाता है और पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी की समानता लाता है। ये दोनों जो कॉन्ट्रडिक्शन है इसको अगर आपको सॉल्व करना है तो जो लेबरिंग क्लासेस है, जो इस विषमता के शिकार लोग हैं, उनको गवर्नेंस में जाना होगा। मतलब उनको सोशल डेमोक्रेसी थ्रू जाना, सोशल डेमोक्रेसी, इकोनॉमिक डेमोक्रेसी प्रस्तापित करना होगा और लेबर गवर्नमेंट को बनाना होगा। ये बाबा साहब का व्यू था। रिपब्लिकन गवर्नमेंट बनाना होगा, लेबर गवर्नमेंट बनाना होगा। तो जब तक ये काम देश में नहीं होता तब तक ये जो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के वजह से जो आज हमारे अंदर में जो कमियां हैं वो दूर नहीं हो रही है और तब तक कॉन्स्टिट्यूशन इम्प्लीमेंट नहीं होगा। इस विषय में एक बात मैं कहना चाहूंगा कि भारत का जो इलेक्टोरल सिस्टम है वो सबसे बड़ा अप्रातिनिधिक है। भारत एकमात्र ऐसा देश है दुनिया का जहां माइनॉरिटी गवर्नमेंट बनती है। अभी आप देखिए, अभी जो यूपीए गवर्नमेंट है उसको 31-32% वोट है, यानी 70% वोट जिसको नहीं होता वो गवर्नमेंट बनाता है। दिस इज द डिमेरिट ऑफ द फर्स्ट पास्ट द पोस्ट सिस्टम।
और जब तक ये फर्स्ट पास द पोस्ट सिस्टम जो केवल दुनिया में 8 देशों में है, वो जमैका और जो कॉलोनियल स्टेट्स है पहले के, उन देशों का मॉडल भारत में अडॉप्ट किया, जबकि बाबा साहब अम्बेडकर ने जो है प्लुरलिटी वोट जो है, जिसको प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन सिस्टम कहा जाता है, उसको एडवोकेसी की थी। लेकिन भारत में गवर्नमेंट ही जो है वो माइनॉरिटी की बनती है, और जब तक माइनॉरिटी गवर्नमेंट का इलेक्टोरल सिस्टम रहेगा तब तक पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी सही नहीं हो सकती। अभी आप देखिए, एक एमपी 20 लाख लोगों पर है, दुनिया में कहीं नहीं है। चाइना में 4 लाख लोगों पर एक रिप्रेजेंटेटिव है, ब्रिटेन में 90,000 लोगों पर एक रिप्रेजेंटेटिव है, अमेरिका में 6 लाख लोगों पर एक रिप्रेजेंटेटिव है, भारत में 20 लाख लोगों पर एक एमपी है। उस एमपी को अपनी बॉर्डर नहीं मालूम है, वो रिप्रेजेंटेशन क्या करेगा लोगों का। तो ये जब तक इलेक्टोरल सिस्टम चेंज नहीं आता तब तक ये पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी साकार नहीं ये हो सकती। चेंज कौन कर पाएगा? ये चेंज करने के लिए पार्लियामेंट्री अमेंडमेंट की जरूरत पड़ेगी, और मैं समझता हूँ कि इसलिए बहुत बड़ा देश में आंदोलन करना पड़ेगा। कुछ अम्बेडकराइट एमपीज को भी चुनकर भेजना पड़ेगा हमें देश में, ताकि इस तरह का पार्लियामेंट्री अमेंडमेंट जो है वो हम देश के अंदर ला सके। और बड़ा जन आंदोलन भी करना पड़ेगा साथ साथ में, जिसको पब्लिक कंसर्न्स बाबा साहब ने कहा था कि जब तक लोग रिपब्लिकन नहीं होते, जब तक लोग जो है समता, स्वतंत्रता, बंधुता, न्याय और अपने अधिकारों के लिए उठ के जागरूक नहीं होते, तब तक ये चेंज नहीं होगा देश में। तो ये काम हमें करना पड़ेगा आने वाले समय में। महिलाओं की समानता पर भारत का संविधान जो है वो बहुत ज्यादा सेंसिटिव है। यस, ये सेंसिटिविटी जो है भारतीय संविधान की महिलाओं की समानता के लिए, इसको आप विश्लेषित कैसा करेंगे? देखिए, एक तो सिटीजनशिप की जो इक्वालिटी है उसमें महिलाओं को इक्वल राइट्स दिया गया है। जी हाँ। और इस मायने में मैं समझता हूँ कि इंडिया के अंदर बाबा साहब अम्बेडकर अगर नहीं होते तो महिलाओं को समानता नहीं मिलती, क्योंकि शायद ये नहीं हो पाता। बिल्कुल नहीं हो पाता, क्योंकि 1928 में बाबा साहब अम्बेडकर फर्स्ट व्यक्ति है जिन्होंने साइमन कमीशन के आगे कहा, जब नेहरू कमेटी रिपोर्ट मोतीलाल नेहरू ने टेबल की थी, उस समय मोतीलाल नेहरू ने महिलाओं को वोटिंग राइट की बात नहीं की। बाबा साहब अम्बेडकर पहले व्यक्ति है, मैं 28 की बात कह रहा हूँ, 1928, जिन्होंने कहा था कि अगर आपको डेमोक्रेसी लाना है तो यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइज होना चाहिए, महिलाओं को भी इक्वल वोटिंग राइट होना चाहिए। और वहां से लेके हम सब जानते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन में इक्वालिटी का प्रिंसिपल उन्होंने अडॉप्ट किया, और उसके बाद में हिंदू कोड बिल का भी जो है, जो सोसाइटी में जो चेंजेस आने की जरूरत थी, तो वो भी बाबा साहब ने ड्राफ्ट किए थे। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में मैन वुमेन इक्वालिटी का प्रोविजन है, एवरीवन इज इक्वल, लेकिन उसके लिए महिलाओं के लिए स्पेशल राइट्स के लिए लॉज बनने की जरूरत है, जो अभी नहीं बने। पार्लियामेंट इस माने में अभी भी उदासीन है, ऐसा मैं कहना चाहूंगा। मतलब पार्लियामेंट अभी भी पार्लियामेंट पुरुष डोमिनेटेड है देश। अच्छा, मतलब वो अभी पुरुषों की सत्ता चल रही है इनडायरेक्टली। यस। एक दूसरी बात आपसे ये जानने की कोशिश कर रहे हैं हम लोग कि हमारे देश में 2 शेड्यूल तो बन गए, मतलब जहाँ डाउनटोडन्स था, जहाँ दबा कुचला वर्ग था, जहाँ पिछड़ा वर्ग था, उनके लिए 2 शेड्यूल्स तो बने, एक ट्राइब्स का शेड्यूल बना, एक कास्ट का शेड्यूल बना। यस। लेकिन एक शेड्यूल जो बना नहीं था जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना, यस, और वो था अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए। यस। ये अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए कालेलकर आयोग से लेकर फिर मंडल आयोग तक ये जो जितनी व्यवस्थाएं बनी, ये सब में हमारा कॉन्स्टिट्यूशन कौन सी भूमिका निभाता है? नहीं, काका कालेलकर और मंडल कमीशन जो है, इन्होंने इतना लेट क्यों किया, मैं ये पूछना चाहता हूँ। बाबा साहब अम्बेडकर ने तो 21 फरवरी 1948 को जो ड्राफ्ट कॉन्स्टिट्यूशन टेबल किया जी, उसमें अभी जो आर्टिकल 16(4) है, उस समय मैं 9th था। अच्छा। और मैं ये कहता हूँ कि बाबा साहब अम्बेडकर इज द फादर ऑफ ओबीसी। ये ओबीसी पैदा ही नहीं होता देश में अगर डॉक्टर अम्बेडकर नहीं होते। क्या बात? क्योंकि ओबीसी देखिए 21 फरवरी 1948 के पहले तो कोई आइडेंटिफिकेशन ही नहीं था, शूद्र था केवल। बिल्कुल। उनको ओबीसी अदर बैकवर्ड क्लासेस बनाया, यानी भारत का नागरिक बनाया, और उसमें स्पेशल सेफ गार्ड्स दिए रिजर्वेशन के, ये बाबा साहब अम्बेडकर ने दिया। तो जब कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 16(4) था, 340 था, तो वाई काका कालेलकर एंड मंडल कमीशन रिपोर्ट वाज डिलेड सो लॉन्ग? एक्चुअली अभी भी आप देखेंगे ओबीसी का 5% सेंट्रल गवर्नमेंट में रिप्रेजेंटेशन नहीं है। तो अगर यही बात, जैसे बाबा साहब अम्बेडकर ने जो रिजाइन भी किया था, तो वो हिंदू कोड बिल के साथ में ओबीसी रिजर्वेशन इंप्लीमेंट नहीं हो रहा इसलिए रिजाइन किया था। दोनों चीजें जोड़ दी। जो बात कॉन्स्टिट्यूशन में थी, अगर उसी समय 50 में अगर कमीशन बना के उसके ऊपर में लिस्ट बना दी होती और रिजर्वेशन एक्सटेंड कर दिया होता। ऑन द कॉन्ट्ररी, काका कालेलकर ने लेटर जो लिखा नेहरू को, एक वर्ड मुझे याद आता है कि सर्विस इज नॉट फॉर द सर्वेंट्स, यानी नौकरियां नौकरों के लिए नहीं होती है। तो ये मेंटालिटी रिफ्लेक्ट करती है कि वो ओबीसी को गुलाम बनाए रखना चाहते थे। तो कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोविजन था, इसलिए ओबीसी का रिजर्वेशन आया। और आज जो है वो आफ्टर इंदिरा स्वामी की जो केस है, मंडल केस जिसको कहते हैं, इम्प्लीमेंट हो रहा है, लेकिन बहुत बैकलॉग है, और जिस तरह से इम्प्लीमेंट होना चाहिए वो अभी भी नहीं हो पा रहा है। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन में इसका प्रोविजन बाबा साहब ने लाया, इतनी बात सबको ध्यान में लेना चाहिए। तो इस बात को निश्चित रूप से यहाँ पर स्वीकार करना चाहिए कि
बाबा साहब जो चाहते थे वो ये था कि वो थ्रू इंटर इंडिया जो है उसको विकसित करना चाहते थे। यस, कि वो कहीं रुके ना। यस। लेकिन ऐसी कुछ बातें जो छूट गई हो, जैसे कि आपका सारा रिसर्च है अम्बेडकरिज्म का, आपने जो स्टडी किया और उसका जो रिसर्च आपने सामने रखा है, हम देखते हैं कि एक बड़ा रिसर्च आपने सामने रखा है। आपको क्या लगता है कि बाबा साहब के लेखन में नहीं, मैं जो जानना चाह रहा हूँ ये बात है कि बाबा साहब के लेखन में या बाबा साहब की सोच में कोई ऐसी बातें रही जो वो कॉन्स्टिट्यूशन में डालना चाहते थे, समाविष्ट करना चाहते थे, लेकिन कर नहीं पाए? सबसे बड़ी बात जो स्टेट्स एंड माइनॉरिटीज की मैं बार बार कहता हूँ जी, और जिनको भी कॉन्स्टिट्यूशनल फिलॉसफी को समझना है जी, उनको स्टेट्स एंड माइनॉरिटीज को जरूर रेफर करना चाहिए। बाबा साहब अम्बेडकर दुनिया के पहले कॉन्स्टिट्यूशनल फिलॉसफर एंड स्कॉलर हैं जिन्होंने ये कहा था कि केवल नागरिक अधिकार और राजनीतिक अधिकार ही मूलभूत अधिकार नहीं होने चाहिए। आर्थिक अधिकार, सामाजिक अधिकार और सांस्कृतिक अधिकार एंड कम्युनिटी के राइट्स ये भी मूलभूत अधिकार होना चाहिए। ये कहने वाले डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर दुनिया के पहले कॉन्स्टिट्यूशनल फिलॉसफर एंड एक्सपर्ट हैं। अब ह्यूमन राइट्स ने क्या किया? अभी आप देखिए 1966 में इंटरनेशनल कोवेनेंट ऑफ इकोनॉमिक, सोशल एंड कल्चरल राइट्स, International Covenant of Civil and Political Rights, International Convention of Elimination of All Forms of Racial Discrimination, Rights of Women, Rights of Indigenous People 94 और 2007 तक डिक्लेयर हुए। अगर ये तमाम चीजों को अगर हम कंपैरेटिवली ह्यूमन राइट्स की बातों को स्टडी करते हैं स्टेट्स एंड माइनॉरिटीज के, तो बाबा साहब अम्बेडकर ये चाहते थे कि आर्थिक अधिकार, सामाजिक अधिकार और कम्युनिटी के अधिकार ये मूलभूत अधिकार होना चाहिए। वो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने एक्सेप्ट नहीं किया, बाबा साहब को वो लाने नहीं दिया। ये एक सबसे बड़ी बात जो कम रही है। तो इसलिए मैं आज कहता हूँ, कुछ लोग कॉन्स्टिट्यूशन रिव्यू की बात करते हैं, मैं कॉन्स्टिट्यूशन रिव्यू ने मैं कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपांशन की बात करता हूँ। अच्छा, कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपांशन की बात करता हूँ। कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपांड करने की जरूरत है, इसको रिव्यू करने की जरूरत नहीं, इसको एक्सपांड करने की जरूरत है। तो क्या क्या चीजें लाने की जरूरत है? एक सबसे बड़ी बात, जो सामाजिक आर्थिक अधिकार जो है, कम्युनिटी राइट्स जो है, जो ह्यूमन राइट्स में है और हमने साइन किया है यूएन में जाके, उनको फंडामेंटल राइट में इनकॉर्पोरेट करने की जरूरत है। अगर ये काम अगर बड़े पैमाने पे हो जाता है। दूसरा, SC ST एंड OBC कमीशन एंड वुमेन कमीशन एंड चिल्ड्रन कमीशन, इनको जो है वो बाय लॉ उसको जो है वो पावर देने की जरूरत है सिविल कोर्ट से। इसके साथ जुडिशरी में रिजर्वेशन लाने की जरूरत है। और सबसे इंपॉर्टेंट जो है, नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस देने की जरूरत है और एक ह्यूमन राइट्स कोर्ट बनाने की जरूरत है देश में, जो सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हो। अगर ये कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपांशन अगर देश में हो जाता है तो जो जो बातें बाबा साहब अम्बेडकर ने कही थी, जो उनके सोच में थी, उसका प्रैक्टिकल इंस्टीट्यूशनल फॉर्म आ जाएगा। और इंडिया के अंदर में जो एनालिशन ऑफ कास्ट की हम बात कर रहे हैं या जस्टिस, लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी की बात कर रहे हैं, वो सारी साकार हो जाएगी। और मैं दावे से कहता हूँ कि 20 साल के अंदर इंडिया जो है वो डेवलप्ड नेशन हो जाएगा। पहले 10 देशों के अंदर जो है वो इंडिया आ जाएगा। ये बात मैं दावे से कहता हूँ। मतलब बावजूद इसके कि इसमें ह्यूमन राइट कमीशन अलग से सुप्रीम कोर्ट के ऊपर नहीं रखा गया, तब नहीं, अभी उसको करना पड़ेगा। आपको ह्यूमन राइट्स कोर्ट बनाना पड़ेगा सुप्रीम कोर्ट के ऊपर, और ह्यूमन राइट्स कमीशन को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस देना पड़ेगा। और ये जो SC ST और OBC के कमीशंस है, उनको आपको कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस देके काम नहीं चलेगा, स्पेशल पावर्स देना पड़ेगा, रिजर्वेशन लाना पड़ेगा जुडिशरी में, और इसके साथ में जितने ह्यूमन राइट्स है उसको फंडामेंटल राइट बनाने पड़ेगा। लेकिन आप ये बात इतने दावे से कैसे कह सकते हैं? क्योंकि हमारे देश में पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी की बात तो होती है, लेकिन सारी डेमोक्रेसी जो है वो या तो कैपिटलिज्म के कंट्रोल में है या तो फिर पावर्स के कंट्रोल में है, जिनके पास में लीडरशिप के पावर है, जो लोग सत्ता में बैठे हैं उनके पास में वो है। दो बातें मैं कहना चाहूंगा कि जिस युग में हम जी रहे हैं वो मानव अधिकारों का युग है। अब ये कोई वेदों का, शास्त्रों का युग नहीं है। हाँ हाँ। ये कोई गुलामों का युग नहीं है, ये मानव अधिकारों का युग है। 21st सेंचुरी इज द सेंचुरी ऑफ ह्यूमन राइट्स। ये सबसे बड़ी बात है। दूसरी एक बात मैंने महत्वपूर्ण कही है कि दुनिया में जितने कॉन्स्टिट्यूशन आप देखिए 1950 के बाद बने, जो मॉडर्न कॉन्स्टिट्यूशन है, यूरोप के कॉन्स्टिट्यूशन उठाइए, अफ्रीकन कॉन्स्टिट्यूशन उठाइए, उन्होंने मानव अधिकारों को फंडामेंटल राइट बनाया है। वहां पर ह्यूमन राइट्स कोर्ट है जो वहां के सुप्रीम कोर्ट के ऊपर है। सुप्रीम कोर्ट के ऊपर ह्यूमन राइट्स कोर्ट इंडिया में बनाना पड़ेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट दुनिया में हुआ है, दैट इज द होप कि हम ह्यूमन राइट्स के एरा में जी रहे हैं। रही बात भारत की, भारत में कैसा होगा? अगर हम अम्बेडकरिज्म के आधार पे मूवमेंट चला लेते देश में, तो इस देश को जो है कॉन्स्टिट्यूशन भी हम इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, और जिस तरह का प्रबुद्ध भारत बाबा साहब बनाना चाहते थे वो हम बना सकते हैं। उसके लिए संघ एम्बस जो है बहुत बड़ा आंदोलन जो है वो क्रिएट कर दिया है। संसदीय लोकतंत्र का सही इम्प्लीमेंटेशन होगा अगर वो प्रबुद्ध भारत में चला जाता है। यस, बाय द पीपल, ऑफ द पीपल, फॉर द पीपल। रिपब्लिकन गवर्नमेंट बनाना पड़ेगा, अम्बेडकराइट गवर्नमेंट बनाना पड़ेगा, प्रबुद्ध भारत बनाना पड़ेगा, तभी कॉन्स्टिट्यूशन पूरी तरह साकार होगा और बाबा साहब अम्बेडकर की सोच होगी और भारत दुनिया में सबसे पहला नंबर का जो है वो देश बनेगा।
ये काम हमको करना होगा। ये इतनी श्रेष्ठ बात जो आपने कही और इतना श्रेष्ठ संविधान जो बाबा साहब डॉक्टर अम्बेडकर ने दिया, जो कि हमारे देश को एक संघ बना के रखता है, एक यूनाइटेड नेशन बना के रखता है, बावजूद इसके इस समय बार बार एक बात और एक मांग उठती चली जाती है कि कॉन्स्टिट्यूशन को बदल देना चाहिए, कॉन्स्टिट्यूशन का मूल्यांकन होना चाहिए। ये जो बात आती है, इसके पीछे क्या कोई सैद्धांतिक भूमिका है या फिर इसकी प्रासंगिकता की भूमिका है या फिर ये डेलिबरेटली ऐसा किया जाता है? जी, मैंने आपको पहले कहा कॉन्स्टिट्यूशन रिव्यू नहीं, कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपांशन होने की जरूरत है। अभी आप मुझे बताइए 50 साल में आज 60 साल के ऊपर हो गए हैं, ये देश को आज जितना भी डेवलपमेंट हो रहा है इंडिया के अंदर में, आज हमारी इकोनॉमी 10 पहले फर्स्ट 10 कंट्रीज में आ गई है। तो ये जो सारा है, आज इंडिया के अंदर में साइंस का प्रोग्रेस हो रहा है, अर्बनाइजेशन का प्रोग्रेस हो रहा है, आज लोग पार्लियामेंट जा रहे हैं, गवर्नमेंट ऑफिसर्स जा रहे हैं, बिजनेसेस के अंदर में जा रहे हैं। आप मुझे बताइए अगर ये इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन नहीं होता तो ये देश की हिस्ट्री में बुद्धिस्ट पीरियड को अगर छोड़ दिया जाए तो ये देश की हिस्ट्री क्या थी? जिस सिविलाइजेशन की बात लोग कहते हैं कि हम बहुत विश्वगुरु और बड़े बड़े बात है, एट व्हाट प्लेन योर सिविलाइजेशन वाज? इतनी बड़ी अनटचेबिलिटी, कास्ट सिस्टम, लोगों को जंगलों में आपने रखा, भटके विमुक्तों को आपने भटकने के लिए छोड़ा। अरे ह्यूमन हिस्ट्री के सिविलाइजेशन में कहीं नहीं हुआ ना कि आपकी 40% पॉपुलेशन को जो है आपने जंगलों में रखा, तांडों में रखा, पालपुड़ा में रखा, गांव के बाहर रखा, शूद्रों को गांव के अंदर अपना गुलाम बना के रखा। सो व्हाट वाज योर सिविलाइजेशन? और भारत एक था तब, अगर अशोकन पीरियड को छोड़ दिया जाए और थोड़ा सा समुद्रगुप्त के पीरियड को छोड़ दिया जाए, तो पहले तो इंडिया को यूनाइटेड बनाया सम्राट अशोका ने। तो जिन्होंने मानवतावाद की बात को माना, जिन्होंने समता, स्वतंत्रता, बंधुता की बात को माना, उन्होंने भारत को यूनाइटेड बनाया। नहीं तो इंडिया यूनाइटेड था कहाँ, ये तो कोई बताए मुझे। मतलब ये इसमें सीधी बात ये है कि संविधान की समीक्षा की जरूरत नहीं है, भारत की हिस्ट्री की समीक्षा की जरूरत है। भारत की सिविलाइजेशन और हिस्ट्री की समीक्षा की जरूरत है, और जो लोग ऐसे सोच रखते हैं उनको इस देश की सोशियोलॉजी और पॉलिटी से आउट करने का समय आ गया अभी देश के अंदर। चलिए, हमारा वक्त जा रहा है। अब संविधान दिवस की इस विशेष चर्चा पर आप क्या कहेंगे कि भारतीय संविधान पर आपकी टिप्पणी क्या होगी? भारतीय संविधान, फिर मैं रिपीट करूंगा कि दुनिया का केवल लेंथीएस्ट ही नहीं है, वो ग्रेटेस्ट है। उसके अंदर में जो है, जो समता, स्वतंत्रता, बंधुता, न्याय, फंडामेंटल राइट्स, वेलफेयर स्टेट, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी, यूनिटरी फीचर्स, फ्लेक्सिबल फेडरेशन, और इसके साथ साथ जो है स्पेशल प्रोटेक्शन आदिवासियों के और रिजर्वेशन SC/ST को, और इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी, CAG एंड इलेक्शन कमीशन, ये जो सारे प्रोविजन है वो दुनिया के और कोई कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं है। अगर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन नहीं होता तो कॉन्स्टिट्यूशनल इंडिया नहीं बनता, जो भी भारत पहले रहा हो। इसलिए मैं कहता हूँ बाबा साहब ने एक नया भारत बनाया, एंड दैट न्यू इंडिया इज कॉन्स्टिट्यूशनल इंडिया। और ये कॉन्स्टिट्यूशनल इंडिया ही दुनिया की हिस्ट्री को बदलेगा। आज चाइना और इंडिया 35% पॉपुलेशन है, उसमें इंडिया डेमोक्रेसी के मार्ग पे आ गया है, चाइना को डेमोक्रेसी के मार्ग पे आना पड़ रहा है। चाइना और इंडिया की वजह से, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की वजह से दुनिया में डेमोक्रेसी और ह्यूमन राइट्स फैलेगी, फूलेगी। भारत जो है वो एक डेवलप्ड नेशन बनेगा। और इसलिए 26 नवंबर को जाते जाते मैं कहना चाहूंगा, लॉन्ग लिव द कॉन्स्टिट्यूशन, लॉन्ग लिव द कॉन्स्टिट्यूशन, लॉन्ग लिव द पीपल ऑफ इंडिया, लॉन्ग लिव द पीपल ऑफ इंडिया। सारे भारतवासियों को, सारे लोगों को दुनिया के 26 नवंबर संविधान दिवस की मैं मंगल कामनाएं देता हूं। जय भीम, जय फुले, जय प्रबुद्धवाद। चलिए, बहुत धन्यवाद आपका। मित्रों, एक संवैधानिक संस्कृति संवैधानिक भारत का निर्माण करेगी, और संवैधानिक भारत बच भी सकता है तो सिर्फ संवैधानिक संस्कृति से, जिसका निर्माण डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर कहते हैं और करते भी हैं। मानकर साहब, आप हमारे साथ आए, हमसे बातचीत की, इस पूरी बातचीत के लिए आपका बहुत धन्यवाद। मित्रों, यहाँ पर रुकेंगे इस चर्चा में, लेकिन प्रोग्राम आवाज इंडिया पर आगे भी जारी है, बने रहिएगा हमारे साथ।